गुड मॉर्निंग एवरीवन, आई होप यू आर डूइंग वेल। और आज का मौसम आप सभी के सामने, आप सभी के साथ। वैसे तो ये हम सभी को बहुत सुहाना लग रहा है, लेकिन ये होता नहीं है सभी के लिए। यदि आप बात किसान की करें तो किसान ऐसे मौसम में रोता है। आखिर क्यों? क्योंकि जो गेहूं की फसल है इस समय वो खेतों में पड़ी होती है, और जब वो खेतों में होती है तो पकी खड़ी होती है। बारिश, आंधी, तूफान से बहुत ज्यादा हार्म होता है फसल को। तो दुआ करें अपने भगवान से, ईश्वर से, कि जो मौसम है वो जल्द ही ठीक हो जाए। धन्यवाद।